और मोहम्मद वाले मोहम्मद बुलंद और नारे तकबीर अल्लाहू अकबर नारे रिसालत या रसूल अल्लाह नारे हैदरी या अली हैदरी या अली आवाज़े बुलंद सलावत इससे पहले कि मजलिस का बाकायदा आगाज हो मोमिनीन से दरख्वास्त सूरह फातिहा की, क्योंकि बाद में मातमा करने का सिलसिला होता है तो फिर रब्ते मसाइब के बाद फिर मातम में फासला ना हो तो बेहतर है। लिहाजा आप मोमिनीन से गुजारिश है कि सूरह मुबारक फातिहा और सूरह तौहीद तलावत फरमा कर इसके सवाब हदिया करें जनाब गुलाम हसन कोटी साहब की वालदा को, मरहूमा मुबारक बेगम साहिबा, मरहूमा साहिदा हुसैन और मरहूम शाहिद हुसैन साहब और जुमला मरहूम के लिए। शुरू की जाए जल्दी जल्दी से आप लोगों का बहुत शुक्रिया दुआओं के लिए और जिनके फ़ोन आए खैर मालूम करने के लिए। हमारी दरअसल पुरानी एक चोट थी 8-10 साल पहले की, घुटने में लगी थी। वो दो तीन दिन पहले बल्कि 3-4 दिन पहले किसी वजह से जो है वो वापस आ गई है, तो मेनिस्कस टियर जिसको कहा जाता है। तो लिहाजा आप देख रहे हैं कि वो वैसे भी कहते हैं कि 40 साल के बाद आदमी वसा लेनी चाहिए, लेकिन खुद अपनी मर्जी से लेते हैं, कुछ ज़बरदस्ती भी नहीं करता हूँ। खुदा आप लोगों को सलामत रखे। لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجه ثم الصلاة والسلام وتحية والإكرام على الرسول النبي الأمي الذي أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه سراجا منيرا سيدنا ومولانا بالقاسم المحمد اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل وعلى آل الطيبين الطاهرين الغر الميامين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا اللهم صل على ولعنت الله على أعدائهم أجمعين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المبين قوله الحق وهو أصدق القائلين بسم الله الرحمن الرحيم أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون صدق الله العلي العظيم صلوات مجد محمد اللهم صل على محمد खुदा आप उनको आपकी मार्फत को आपकी ईमान को सलामत रखे और उसमें इजाफा हो। माशाल्लाह से आज बच्चों की तादाद काफ़ी है और मुनासिबत भी ऐसी है। हुसैन की बच्ची को सब यहाँ बैठे आए हैं, हुसैन की माँ को गुस्सा देंगे, हुसैन की बेटी का। खुदा आप लोगों को शादाबाद है, हुसैन के घर के उजड़ने को आप लोग रहने आए हैं। इसका सिला इस तरह से भी देंगे कि आपके घर की आबादी की जमानत फूल लेती है। ये मेरे अपने अल्फाज नहीं है, ना ये जोश खिताबत है, ये रिवायात के जुमले हैं। आपसे जहाँ अजर रिसालत मांगा गया है, तो जो शख्स अजर रिसालत अदा करने की कोशिश करता है, एक तो हिमायत और कुमार उस तरफ से होती है, मैं जाने भी हूँ ठीक है, और फिर उसका अजर और उसका रिवॉर्ड भी आपको देते हैं। क्योंकि घराना वो है जो इस बात का कायल है
لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. نہ تم سے کسی جزا کی امید ہے نہ کوئی شکر چاہتے ہیں. اور اس کا مزاج اور انداز یہ ہے کہ ایسا نہیں ہے کہ تم شکر کرو گے تو ہم رد کر دیں گے. جو معنی حقیقی میں شکر ہے وہ تم کر نہیں سکتے. جو ہمارا حق حق ہے معنی حقیقی میں تم ادا کر نہیں سکتے. اسی ذیل میں اسی آیت کی روایت میں امام جعفر صادق علیہ السلام اللہم صلی اللہ محمد وآلہ محمد وعجل فرجہم. اس آیت کو پھر سن لیجئے کہ جو سورہ عنکبوت کی 29 جسمیں آیت ہے اس میں اللہ فرماتا ہے احسب الناس کیا لوگ یہ گمان کرتے ہیں ان یترکو ان یقولوا آمنا وهم لا یفتنون. کیا تم یہ گمان کرتے ہو کیا لوگ یہ گمان کرتے ہیں Do people perceive, do they think? کہ آپ نے کہہ تو دیا ہم ایمان لے آئے لیکن پھر امتحان نہیں ہوگا. Do really people think کہ وہ اناؤنس کرتے ہیں کہ ہم مومن ہو چکے ہیں لیکن ان کا امتحان نہیں ہوگا. مولا فرماتے ہیں نحن اہل البیت لا یقاس بنا احد. ہم جو اہل بیت ہیں ان سے کسی کا مقایسہ ہو نہیں سکتا. عربی میں دو لفظ ہیں, ایک ہے لا تقاس ایک ہے لا یقاس. لا تقاس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ دیکھو خبردار ہمارا کسی سے مقایسہ مت کرنا. امام نے یہ نہیں کہا ہمارا کسی سے مقایسہ مت کرنا, امام نے نہیں کہا ہمارا کسی سے مقایسہ ہو نہیں سکتا. ایک دفعہ کوئی والد اپنے والد سے بات کرے کہ بیٹا یہ کام مت کرنا, وہ ایک مقام ہوتا ہے کہ قادر ہوتا ہے قدرت ہوتی ہے کر سکتا ہے امکان کے اندر ہے. ایک دفعہ والد صاحب گئے استاد شاگرد بھی گئے کہ کام تم کر نہیں سکتے یہ ہونے والا نہیں یہ ہو نہیں سکتا. یہ مقام اور ہے مختلف ہے مجزا ہے. یہ وقت جو ایام چل رہے ہیں محرم تمام ہوا مائے سفر پھر شہادت کی مناسبت سے, لیکن اکثر آپ کے جاننے والے ہمارے جاننے والے جو نہیں گئے وہ جلد جانے والے ہیں اور جو چلے گئے خدا ان کو حفاظت کے ساتھ ان کے مقصد تک پہنچائے. ان کو امام سے ان کی ملاقات مبارک ہو اور خیریت سے عافیت کے ساتھ ہو. تمام تر برکات ہیں اور فیوزات موجودی وما برا سے حمل کرتے ہوئے متحمل ہوتے ہوئے واپس آئیں انشاءاللہ. مشکل مرحلہ ہوتا ہے اس شخص کے لیے جو سید الشہداء کی زیارت کا خواہش دل میں رکھتا ہے. چاہتا تو یہ ہے کہ جب بھی کسی زائر کو جاتا دیکھتا ہے تو اس کے لیے دعا تو کرتا ہے لیکن دل میں خلشی تکلیف ضرور رہ جاتی ہے. اس جانے والے کے ساتھ کاش میں بھی ہوتا, کاش میں بھی اپنے امام کی زیارت کرتا, کاش میں بھی فضائے نجف میں اس کی ہوا کوئی دفعہ محسوس کرتا, کربلا کی سرزمین پہ میں بھی چلتا, اتبائے عباسیہ کو سجدہ میں بھی کرتا, کاش میں ان کی زیارت سامع کی زیارت میرے بھی نصیب نہ تھی. لیکن جو مقدرات الہی ہیں جس طرح سے اللہ نے چاہا اس عزیزان محترم میرے بھائی اس کو ہمیشہ اپنے دل کے اندر جلا کے رکھیں, اس نور بلا کو اس بات کو سمجھیں. میں زیادہ آپ کا وقت ہوں گا نہیں, میرے پاس وقت نہیں ہے, لیکن میں چاہوں گا کہ کم ترین وقت میں جس طرح سے آپ مستحضر ہیں کہ روایتی انداز میں مجلس ہوتی نہیں مجھے آتی نہیں, کچھ معروضات ہیں میں چاہوں گا اس کو عرض کرنا. اس بات کو سمجھنے کی کوشش یہ سوال کر بھیجتا ہوں. جو امر امامت ہے جو امر رسالت ہے ہم جیسا کوئی ہے نہیں, اس سے مقابلہ مت کرنا, ہم جیسا کوئی ہو نہیں سکتا. اس کو سمجھنے سمجھنے میں بھی کئی زندگیاں درکار ہیں. آپ لوگ یہاں بیٹھے ہوئے ہیں
किसी मारिफत के साथ बैठे हुए हैं, किसी मुवद्दत के साथ बैठे हुए हैं, किसी मोहब्बत के साथ बैठे हुए हैं। कुछ लोग सवाल पूछते हैं फोन करके, जब हम आपकी एज के थे या आपके एक्सपीरियंस थे, हम भी अपने उस्ताद से ये सवाल करते थे। उस्ताद को फोन किया या उस्ताद रास्ते में मिल गए, उस्ताद एक सवाल पूछना है। क्यों पूछना है सवाल? मुझे जवाब मिल जाए ताकि मैं उसको बता सकूं, उसको खामोश कर सकूं, उसकी जबान बंद हो जाए। अक्सर मेनी चिल्ड्रन कम अप टू अस, मौलाना साहब व्हाई डू वी डू दिस, मौलाना साहब व्हाई डू वी बिहेव दिस वे, मौलाना साहब। और मुहर्रम में खासतौर पर अक्सर सवाल हुआ करते हैं, मुहर्रम में अक्सर सवाल हुआ करते हैं। फलसफा इसका क्या है, ये काम इस तरह से क्यों होता है, हम इस तरह से काम क्यों करते हैं, आम आमा इस तरह से काम क्यों करती है। खुदा खैर करे, भला करे, उनकी कब्र को मुनव्वर करे इमाम के उन असहाब की, कि जो इमाम से सवाल पूछ लिया करते थे, हमारी मुश्किल आसान हो जाती थी। अदब बार दफा आदमी सोचता है कि खुदा इसके जहन में सवाल कैसे आया, बाकी अल्लाह ने हम पे रहम किया कि उसके जहन में सवाल आ गया। इमाम से उसने सवाल पूछा, कहा कि मौला फलां सवाल आया है, इसका मैं जवाब क्या दूं? यहाँ पे मैं बात को रुकूंगा। इससे पहले एक बात आई थी, मिजाज आप समझें, मौलाए कायनात का और इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम का, अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि आप समझें मिजाज इतरत किस अंदाज का है। मौलाए कायनात से सवाल नहीं, मैं यहाँ पढ़ चुका हूँ, उसके जल्दी जल्दी इस बात को जाऊँगा। एक शख्स ने आपसे सवाल पूछा, मौलाए कायनात ये बताइए मल हकीका, हकीकत क्या है, हकीकत के राज क्या हैं, हकीकत के राज से हमें आज ना करें, हकीकत के राजों से पर्दा हटाइए, हम भी हकीकत को जानें। तो इमाम ने कहा उससे, मा लका वल हकीका, तुम्हारा हकीकत से क्या लेना देना है, तुम्हारा हकीकत से क्या लेना देना है, तुम क्या करोगे हकीकत जान के, जो वही नाजिल हुई है, जो वाजिब और हराम हमें बता दिया गया, जाओ उसको करो अपना। हकीकत के लिए ये सीना और ये कंधे होने चाहिए, हकीकत के लिए ये सीना और ये कंधे होने चाहिए, कम अज़ कम ये अपने अल्फाज समझ गया। मा लका वल हकीका, इमाम से जब छठे इमाम से आके सवाल पूछा कि यकूलूना नास, सवाल लोग ही कहते हैं, क्यों ऐसा करते हो, ये करते हो, वह करते हो, इमाम ने कहा मा लका वल नास, तुम्हारे लोगों से क्या सरोकार है। लोग हमसे सवाल करते हैं, इमाम कहते हैं तुम्हारे लोगों से क्या सरोकार है। यहाँ ठहरिएगा थोड़ी देर, लोग हमसे इश्काल करते हैं, तुम ऐसा करते हो, तुम ऐसा करते हो, तुम इस तरह से करते हो, तुम उस तरह से करते हो। इमाम का जवाब क्या होना चाहिए था, जिस तरह से बेचारा जो अच्छे मौलाना साहब होते हैं, जो अच्छे मौलवी होते हैं, मैं तो कहता हूँ कि भाई मुझे जवाब नहीं पता, आसान हो जाती है मुश्किल, लेकिन बेचारे जवाब दे के आते हैं, जवाब ढूंढते हैं, जवाब देते हैं। इमाम ने कहा मा लका वल नास, अब इस पे आप तवज्जो है, मैं फिर से अपने भाइयों से कहूँगा, इस पे भी मैं आऊँगा बाद में, किसी को कुछ सवाल हो तो मैं यहाँ रहूँगा थोड़ी देर तक, मुझसे आके प्लीज़ आप सवाल पूछ लें, कोई गिरा ऐसी ना रह जाए, कोई दरवाज़ा ऐसा ना रह जाए जो खुल जाए सवाल का, उसके बाद फिर आप जवाब ना मिले। जब मैंने एक सवाल खोला है तो उसका जवाब भी इंशाल्लाह बिआउनिल्लाह व कुव्वतिही कोशिश करूँगा आप तक पहुँचा सकूँ। मा लका वल नास, तुम्हें लोगों से क्या सरोकार है। अब सुनिए इमाम क्या कहते हैं, नहनु अम्रुना, हम और हमारा अम्र, अम्रुल्लाह व सिर्रुल्लाह, अल्लाह का अम्र है, अल्लाह का सीक्रेट है, अल्लाह का सिर है। हमारा अम्र अम्रुना, अम्रुल्लाह व सिर्रुना सिर्रुल्लाह, और हमारा सीक्रेट, हमारा राज अल्लाह का राज है। मालिका तुम्हें क्या है, तुनाफिश आलत तुरुक व शवारे, सड़क पे खड़े होकर हमारी बात करते हो तुम्हें क्या हो गया है कि जो अल्लाह का राज है, जो हमारा अम्र है, तुम खड़े होकर निकाश करते हो, बहस करते हो, चिता करते हो, तुम्हें क्या हो गया है, जो अल्लाह का राज है उसको सड़क पे क्यों आके तुम बात कर रहे हो, बयान कर रहे हो। तुम राज आशना नहीं, तुम अल्फाज है, अगर तुम्हें वाकई पता होता कि तुम्हारे हाथ में हीरा कितना कीमती है तो तुम गर्म चुबा के रखते जी। अगर आपको पता होता कि आपके पास हीरा कितना कीमती है तो आप उसको घर में छुपा के रखते, उसको प्रिजर्व करते हो, सेफ रखा जाता। जिसके पास कहते ना, जिसके पास
होती है नेमत में शोआफ नहीं करता, उसको जरूरत महसूस नहीं होती। और जो नौ दौलियती होते हैं वो चाहते हैं कि सबको पता चले। वो अलग बात है कि हम हमारा अकीदा जो है वो सामने आ जाता है, हमारी मजबूरी नहीं रह जाता। जो कहते हैं जब मौला का जिक्र होता है हम मुस्कुराए जाते हैं, हमारी मजबूरी है। जब दुश्मन का तस्करा होता है तो हम मौके हो जाते हैं, ये भी हमारी मजबूरी है। बिल्कुल, जहाँ मोहब्बत है वहाँ इजहार मोहब्बत भी मजबूरी है, और जहाँ बुख्स है वहाँ इजहार बुख्स भी मजबूरी है। इसमें हम कुछ कर नहीं सकते, एक बिला कहते हैं बेसाख्ता ही काम हो जाता है। माँ लगा अंत नाकश अन्नास अला शवारे, तुम सड़क पर खड़ोगे क्यों लोगों से बहस करते हो? अन्नास अफ़ज़ा दीनहुम मिन अन्नास, लोगों ने अपना दीन और लोगों से लिया है। अंत अखद दीन का मिन रसूलिल्लाह, लोगों ने अपना दीन लोगों से लिया है। तुमने अपना दीन लोगों से लिया, तुम लोगों से बहस कर रहे हो, जदाई कर रहे हो, वो मेरी बात मान जाए, उसको समझ में आ जाए, वो तस्लीम कर ले, मैं सर कर लूं वो जेर हो जाए, वो मेरी बात मान ले। मान रखा वो नाज, तुम्हें लोगों से क्या लेना देना है। ये तो इमाम का खुश उसलूबी थी कि उन्होंने यहीं पे बात रोक दी, उसकी इज्जत रख ली। हमारे उस्ताद ने काम नहीं किया, उन्होंने खूब हमारी क्लास की। उसके बाद फिर ऐसे काम वो करते हैं जिनको अंदाजा नहीं होता कि हाथ में गौहर कैसा है, मुझे क्या मिला है। अगर इसमें इंसान किसी में मुब्तला हो जाए इश्क मोहम्मद व आले मोहम्मद में, इताअत मोहम्मद व आले मोहम्मद में, मारिफत मोहम्मद व आले मोहम्मद में, आपको और कोई नजर नहीं आएगा। अली के होते हुए भी कोई और नजर आपको आ रहा है। अली के होते हुए भी आपको कोई और नजर आ रहा है। ये कैसी आशिकी हो गई, ये कैसी मोहब्बत हो गई कि कह रहे हम उनको भी देख रहे हैं और चीजों पर नजर है, नहीं सरकार पर आपको वो सही नजर नहीं आ रही। क्योंकि जब निगाह उनके चेहरे पे होगी तो फिर कोई और चीज और एग्जिस्ट ही नहीं करती। और मकाम ए क़ुर्ब और मकाम ए मवद्दत ये है, फिर वही एग्जिस्ट करती है, ये भी एग्जिस्ट नहीं करती। कहते हैं जो मजजूब होता है, जो मोहब्बत करने वाला होता है, जो चाहने वाला होता है, वो बेचारा अजीब सा उसका हाल होता है, दीवानों की तरह घूमता फिरता रहता है। पूछा कि जो शख्स इतना इन्वॉल्व है वहाँ पे, मैं ये इसको नॉर्म नहीं बता रहा, मैं एक मकाम बता रहा हूँ, ये क्यों अपने आप की तवज्जो क्यों नहीं देता, प्रेजेंटेबल इस तरह से क्यों नहीं लगता। सारा मसला ये है हुजूर, जहाँ खुद ही नहीं होती वहाँ खुद नुमाई हो नहीं सकती। जहाँ खुद ही गुम हो जाती है वहाँ खुद नुमाई हो नहीं सकती, वहाँ पे सिर्फ वो नजर आता है जो मकसूद नजर होता है, जो मकसूद निगाह होता है। अली को इस तरह मानते हो या और चीजें भी देखनी है तुम्हें भी? कैसे मानना है मौला को कि वो भी हो? बफे थोड़ी है सरकार, माजरत चाहता हूँ, शायद मेरी बातें तल्ख हो जाएं। ये अल्लाह का जो सुफरा है, जो हबीबुल्लाह मतीन है, ये बफे थोड़ी है कि आप खुद इंतखाब करें कहाँ पे जाना है। आप मुंतखब हुए हैं, अब आपको बस इसी रास्ते पे चलना है। नहीं रखा अल्लाह ने और लोगों के दिल में वो जो आपके पास रखा, इसी जुमले के आखिर में कहा है। हमारी मोहब्बत, इसी हदीस के जुमले आखिर जो जुमला है, हमारी मोहब्बत को तुम्हारे दिल में अल्लाह ने रखा, मुखालिफ की मोहब्बत को उसके दिल में इब्लीस ने रखा। तो अब क्या करेंगे आप? क्यों जदाल कर रहे हैं, क्यों जरा कर रहे हैं कि मौलाना साहब जवाब मिल जाए उसको बता दें। एक मैं एज ए स्टूडेंट, और जो माशाल्लाह से यहाँ पे इनका एकेडमी से ताल्लुक, हर आदमी स्कूल की है, पढ़ाई सीख रहा, उसमें जिसको पता होता है ना उसको समझाना भी आता है, जिसको वाकई इल्म हो उसको समझाना भी आता है। अगर समझाना नहीं आया इसका मतलब अभी समझे नहीं है। जिस दिन समझाना आ गया इसका मतलब समझ गए हैं, और जिस दिन समझ गए उस दिन समझाने की जरूरत महसूस नहीं होगी, लोग खुद देख लेंगे।
वो और होते हैं जो बताते रहते हैं कि इश्क क्या है, मोहब्बत मोहब्बत क्या है, मवद्दत क्या है। एक खुद महज इश्क हो जाता है, लोग उसको देख के कहते हैं मोहब्बत हो तो ऐसी हो गए। चाहने वाला अपनी वक़्त, अपनी अहमियत, अपना मकाम समझें। मैं बहुत आजिज़ाना और बहुत बिरादराना तौर पे हाथ जोड़ के माफ़ी मांगता हूँ। मैं आप लोगों से बात कह रहा हूँ जबकि मुझे शायद अच्छी नहीं लगी, तो समझे मैं आपसे नहीं कह रहा, अपने छोटे बच्चों से बात कह रहा हूँ। जितना जल्दी हम अपनी कद्र और मंजिलत को पहचान लेंगे, उतना जल्दी सफर तय करना हम शुरू करेंगे। जब इंसान को पता नहीं कि खुद कौन है, तो उसको पता नहीं होता कहाँ बैठा है, किसके सामने बैठा है। ये मुझे जब अता करेंगे तो मेरा ज़र्फ कितना है, ये उनका लुत्फ होता है। करोड़ों की तादाद में लोग जाएंगे सैयद शुहदा की ज़ियारत करने सफदर बाजार भाई, करोड़ों की तादाद में। कोई ऐसा है वापस आके कहे मैं खाली हाथ लौट आया? कोई ऐसा आके कहे कि मैं खाली हाथ लौट आया? हर आदमी जो जाता है इमाम हुसैन की ज़ियारत करने के लिए मुश्तहिद, वली, कलंदर, दरवेश, कुतुब, ये होता है, सादा आदमी होता है, सादा तो उसका अकीदा होता है। ये तो करम है सहरा के लाल का, जो सलाम करता है उसका वो जवाब देता है। ये तो सैयदा के बेटे का करम है कि जो जरी पे जाके सलाम करता है सैयदा के बेटा उनको जवाब देता है। ये लुत्फ है मोहम्मद वाले मोहम्मद का, वरना हमारी औकात क्या है? जिनके सामने जन्नत के फरिश्ते हाथ बांध के खड़े हों, एक बात कहूँ ये रिवायत है, इनके सामने अंबिया नजर झुका के बात करें। हमें ये इजाजत दी है मोहब्बत की बना पर कि हम सलाम करें तो जवाब दें। कहाँ जवाब मिलेगा? आप जाएं इसने बखूब पढ़िए और इमाम रज़ा अलैहि सलाम का सलाम करें। कहते हैं कि मौला शायद मुझे सुनाई न दे, लेकिन अंतर दस माओ कलामी गुस्तर तू सलाम। आप मेरा कलाम भी सुन रहे हैं और मेरे सवाल मेरे सलाम का जवाब भी ले रहे हैं, अगर कि मुझे सुनाई नहीं दे रहा। एक सलावत भेज दो मोहम्मद वाले। नारे तकबीर अल्लाह अकबर, नारे तकबीर अल्लाह अकबर, नारे रिसालत या रसूल अल्लाह, नारे रिसालत या रसूल अल्लाह, नारे हैदरी या अली, नारे हैदरी या अली, पर मोहम्मद वाले मोहम्मद बुलंद तर सलावत किस मकाम में, किस मंजिलत पे आकर कैसी मारिफत हो इंसान की। इस बात को खुलासा बता रहा हूँ बहुत सारे रिवायात से जो अख़ज़ किया है, जो असहाब की कैफियत देखी है। इस बात को इंसान महसूस कर ले और समझ ले कि हम समझ नहीं सकते, हमें इताअत करनी है। यहाँ पे ऐसा नहीं है कि अक्ल बशरी को इंसान खुदा ना खास्ता नज़रअंदाज कर रहा है कि फिर अक्ल का क्या काम, तअक्कुल का काम, कुरान की कौन सी आयत है ईरान कहते के लिए, सोचते क्यों नहीं है, ये फिक्र क्यों नहीं करते, ये तबसरा क्यों नहीं करते। कुरान की आयत है ना इसके अंदर, लअल्लकुम तअक्लून लअल्लकुम तफक्करून, ये फिर इमरान साहब ऐसी बात क्यों कर रहे हैं? लअल्लकुम तअक्लून लअल्लकुम ततफक्करून का काम आपको मूसा तक लेके आना है।
मूसा असा कैसे मारेंगे, नील दो कैसे होगा, मूसा कैसे अबूर करेंगे, अब ये अकल कैसे को ताल्लुक नहीं है सरकार। अकल का ताल्लुक है कि आपको ईसा के पास लाके बिठा दे, ये मुर्दा कैसे जिंदा करता है, अब इसके अंदर अकल का कोई, अब यहाँ पे अकल की कोई जरूरत नहीं है। अकल का काम है कि अल्लाह ने बेहतरीन तोहफा इंसान को दिया, एक शहर जिसका नाम मोहम्मद रखा, उसका एक दरवाजा जिसका नाम अली रखा, दरवाजे तक पहुंचना अकल का काम है। दरवाजे तक पहुंचना अकल काम है। अब वहां पे जो मौला हैं अलैहिस्सलाम, जब कभी फुरात के किनारे बैठे हों और असा फुरात मारे और कहें कि अगर मैं चाहूं तो इससे रातों में नूर पैदा करूं, तो अब शक की गुंजाइश जो है वो खत्म हो जाती है। शक करना अकल का काम है। शक मुकाबले में आते हैं इल्म के, इल्म जीनत है अकल की। समझे इस बात को। अब यहाँ पे जब आप बैठें इमाम के हुजूर में, तो इस नॉलेज के साथ बैठें कि अब जो कुछ आता है इन्हीं को आता है, हमें जो भी आता था वो शायद वो भी नहीं आता। जिसको वो कहें है तो बस वही है, जिसको को वजूद कहें तो वजूद वही है, जिसको वो आदम कहें तो फिर आदम वही है, जिसको वो नूर कहें तो नूर वही है, जिसको वो नार कहें फिर नार वही है। यहाँ पे आपकी अकल की, यहाँ पे आपकी अकल की जरूरत नहीं है। समझे, मकामात हैं अकल के इस्तेमाल के, हर टूल हर जगह इस्तेमाल नहीं हो सकता, हर लॉजिक हर जगह इस्तेमाल नहीं हो सकती। और कुरान को आप जिस तरह से पढ़ना चाहें, कोई आप कभी परेशानी हो अहले बैत के अकीदे के हवाले से, मैं अहले बैत को किस तरह से मानूं, कुरान के अंदर ढूंढने, कुरान के अंदर जवाब मिल जाएगा। इस तरह से भी तस्लीम कर सकते हैं, लेकिन मेरी मंतक तो ये कहती है, क्या मंतक, खलकतनी मिन नार खलकतहु तीन, अल्लाह ने कहा ये रुक जाओ, शैतान ने क्या कहा, लॉजिकल सी बात है, वो खाक का पुतला है, मैं नार से बना हूँ, मेरे अंदर ज्यादा फ्लेक्सिबिलिटी है, मैं ज्यादा बेहतर हूँ किसी वजह से, अल्लाह ने कहा कि तुम समझ नहीं रहे हो बात क्या है। बात ये सिर्फ ये नहीं कि आदम को सजदा करना है, बात ये है कि मेरी बात माननी है, मेरी बात माननी है, चाहे तुम्हें समझ में आए या तुम्हें समझ में ना आए। फिर एक खास मकाम पे अक्सर इम्तिहान वही होता है, इम्तिहान वही लिया जाएगा जो समझ में नहीं आएगा। कैसे मुझे बच्चा हो सकता है कि आज तक किसी मर्द ने मुझे छुआ नहीं है, कैसे इस बच्चे को मैं नींद में डाल दूं कि पूरी फौज इस वक्त इसको ढूंढ रही है, कहां जाके फेंकेंगे, मंजनीक से, किसमें फेंकेंगे, आतिश में, आग में तो इंसान जल जाता है, क्या बात जी। कौन सी मंतिक, कौन सी लॉजिक आप यहां अप्लाई करेंगे कि या वलदी इन्नी रईतु फिल मनामी, ऐ बेटा मैंने ख्वाब में देखा है तुम्हें ज़बह करने जा रहा हूं। कौन सी मंतिक, कौन सा लॉजिक। इस बात को तस्लीम करना पड़ेगा कि माँ वराए मंतिक, माँ वराए लॉजिक। देखें सारी बात यह है, उसको मानने के लिए खुद को भूलना भुलाना पड़ेगा। आप जिनके हुजूर में बैठे हैं, तमाम हक और हकीकत और सच और सच्चाई वही है बस। जहां पे कोई उंसुर शायबा और इश्तबा नहीं है, वो और होते हैं कि जो रसूल अल्लाह को फलसफी कहते हैं और कहते हैं कि जहाँ इतने सारे फलसूफ थे वहाँ एक फलसफी ये भी है, इनका मिजाज भी इस तरह से है। किसी फलसफी से मिलिए तो पूछिएगा किसी सवाल का जवाब, तो आपसे यही कहेगा कि मैं ज़रा मुहासिबा करूँ, आके जवाब देता हूँ। कभी अली से किसी ने सवाल पूछा, इमाम ने कहा कि सोच के बता दूँ, कभी हुआ ऐसा, कभी हुआ ऐसा। तो फिर आप समझें सामने किससे बैठे, जो ज़ियारत पे ज़ायरीन जाते हैं ये किसके पास जा रहे हैं। इन्नका युफ्तहु अबवाब अस्समा, आपके सिराने ऐ मौलाए कायनात खुलते हैं आसमान के दरवाजे मेरे लिए, आपके लिए, ज़ाहिर के लिए। फंस गए हैं आप लोग, परेशानी हो गई है, कहाँ जाएंगे, किसके पास जाएंगे, जाओ मौला की ज़री के सामने खड़े हो जाओ, मसला खुद कबल खुद हल हो जाएगा। तुम्हारा काम है अपने आप को पहुँचाना, यहाँ तक अकल का काम है।
एक दफा वहां पहुंच गए, अब इमाम जाने और फिर कौन मकान जाने, फिर इमाम जाने फिर कौन मकान जाने। वहां पे फिर आप ना पूछिए, वहां पे सिर्फ खामोशी ही में अमान है। वाकई कहते हैं ना खामोशी में हाफियत है, क्योंकि क्योंकि जितनी बात करेंगे, जितना सवाल पूछेंगे, जिस तरह से होगा वहां पे, फिर ये बात पहले मैं कह चुका हूँ, आप अपने जर्फ के मुताबिक मांगेंगे। अगर आप खामोश रहेंगे तो फिर वो अपनी हैसियत के अंदाजे से अदा करेंगे। आप झोली फैलाएंगे तो आपकी झोली इतनी बड़ी है, आप सर झुका के खड़े हो जाएंगे, झोली भी वो अदा करेंगे, कशकोल भी वो देंगे, उसको भर भी देंगे। समझे, आप किसके सामने खड़े हो, महसूस करें किसके हुजूर किसकी बारगाह में मौजूद है। ये जो जाहिर गए हैं यहाँ पे किसके पास जा रहे हैं। मैं एक जाती दरखास्त है मेरी, चारों की बात फर्म हो जाए, हमारे उस्ताद ने कहा था आप नहीं जा सके ज्यारत पे, खुदा आपको तौजीह दे अगले साल पे चले। जो जा रहा हो ना ज्यारत पे, जो भी आपके जानने वाले, अपनी जेब से 5-10 pounds उसको ये दे दें, ये नियत करके कि जाओ कोई खर्चा हो तो इसमें से ले लेना, जितना भी आपकी तवान में हो, आपका वास्ता रब्ता रहे इमाम हुसैन के साथ, मुनकता ना हो। जहां आप सुने जाहिर जा रहे, 2-3 pounds के हाथ में पकड़ा दें, एयरपोर्ट पे कुछ खा लेना, किसी को हदिया कर देना, कोई नजराना दे देना, कोई जूस खरीद के जाहिर बुला देना कि आपके लिए जरूरी है, आपके लिए मुफीद है कि आपका ताल्लुक इमाम हुसैन से रहे, किसी बहाने से, किसी बहाने से, कोई एक वास्ता, कोई एक वसीला आप तलाश करें, इमाम से आप जुड़े रहें। किसी ने आपको फोन करके बताया कि मैं जाना चाह रहा हूँ, आप उससे अब तो आसान है एक ट्रांसफर कर देंगे, भाई ये आपके सफर के एक्सपेंसिव, जरूरी नहीं कि बहुत बड़ी अमाउंट हो, 10 लोगों को आप 2-3 pounds दे दें, कि आपका इल्तबात खत ना हो इमाम हुसैन से। हजार जिंदगी भर हज किया हो, जिंदगी भर हज किया हो, लेकिन इमाम हुसैन की जियारत ना की हो, उसने रसूल के साथ जफा किया और ज्यादती की है, हदीस की रूप में। जिंदगी भर हज किया हो, हर साल उसने हज किया हो, लेकिन ज्यादत से तो शहादा पे ना किया हो, इख्तियार होने के बावजूद उसने ज्यादती की है, जफा की है रसूल अल्लाह के साथ। मुत्तसिल रहे, मुझसे सवाल भेजो मोहम्मद वाले। Sorry for the disturbance, sorry guys. There's an announcement, there's a car which is blocking a mu'min that needs to be removed as soon as possible. It's a Vauxhall Adila DU07HYJ. DU07HYJ. If you can move this car as soon as possible because it's blocking cars. Thank you very much. ज़ियारत सैयद शुहदा क्या है, मकाम व मंज़िलत ज़ियारत सैयद शुहदा क्या है, करबला अपनी मर्ज़ी से जाते हैं, बुलाया जाता है। सरकार वहाँ तो शिमला भी गए थे, वहाँ तो फौज आदा भी थी, फिर ये बेवकूफ़ी की बात होती है कि तो शिमला भी रोया था आशुर के दिन, वो मोहब्बत में रोया था, वो हुसैन की मोहब्बत में रोया था। गजाफ होता है, बार दफ़ा शायद आपको सुना हो, अल्लाह ने करे ना सुना हो, हमें सुनना पड़ता है बार दफ़ा, पेपर से ये बात होती है बार दफ़ा कि अगर हुजूर आप, अगर आपका वो इम्तिहान होता तो शिमल का होता तो आप भी इमाम हुसैन को रही के लिए भेज देते। कहा जाता है, कहा ऐसी बात नहीं करें, ये मत कहें कि या लैत ना कुन्ना माकुम, आपको क्या पता इमाम का ज़ुहूर हो सकता है, आप वहाँ पर बैठे हो मुखालिफ कैंप पर, ये जो पाकिस्तान में लोग शहीद हो रहे हैं उनसे आगे बताओगे। जो बेवकूफ़ी की सोच है ना कि हमारा अगर इम्तिहान होता तो हम शायद ऐसा करते करते होते तो आप इस वक्त यहाँ ना बैठे होते, आप अपनी दुनिया के पीछे भाग रहे होते, आपने तमाम बच्चों को काम पे लगाया होता कि दोनों हाथों से दुनिया कमाओ, दुनिया छोड़ के यहाँ बैठे हो ना हुसैन को मनाने, तो फिर क्यों इजाजत देते हैं कि मेंबर पे बैठ के शख्स आपकी इस तरह से तौहीन करे। क्यों इस तरह से कहा जाता कि अगर हमारे इस तरह से इम्तिहान होता, भाई मैं तो नहीं मानता, मैं तो ना भी इस्लाम को ना पढ़ जनार में शहीद होने वाले 100 खानदान इस तरह से गवाही देते हैं, वरना अगर मौका आता उसके सर पे शमशीर होती तलवार होती वो कह देता मैं नहीं मानने वाला अली का, वो ये कह के मरना चाहता है कि मैं अली का मानने वाला हूँ, आखिरी बात मेरी ये हो कि मैं अली को मान के मरा।
उससे आप ये बात कह रहे हैं कि अगर तुम होते तुम इस तरह से करते, ये हमारा अकीदा नहीं है। हमारा अकीदा ये है या लैतना कुन्ना माअकुम फनफूज़ मा मौला सैयद शुहदा, हम अगर आपके साथ होते, आपके साथ के साथ होते तो हम जान पेशानी करते, हम अपनी जान दे देते, हम पैसा कुर्बान कर देते, माल कुर्बान कर देते, दौलत कुर्बान कर देते, घर कुर्बान कर देते, आपके लिए, आपके घर वालों के लिए, खानदान वालों के लिए। हजार किस्म की बातें, उल्टी सीधी बातें हो रही है मेंबर से कि आप इस तरह सोते, इस तरह की बात करते, नहीं नहीं होते हम लोग और नहीं ऐसी बात करते। ये तो बाज़ दफ़ा कुछ सवालिया निशान तारीख में बन जाते हैं कि उसमें फिर डिबेट करना मुश्किल हो जाती है, लोगों के लिए बच के निकलना मुश्किल हो जाता है। तमाम तर बातें हम मान लेते जो कहते हैं कि नहीं तारीख तो वैसी नहीं है जिस तरह से आप बताते हैं। शिया हज़रात वहाँ तो माशाल्लाह बड़ी दोस्ती थे, सवाल फिर आके यहाँ हो जाता है रसूल की नहीं मानते और औलाद एक बेटी है इसकी कब्र बता दो कहाँ है। तमाम बातें ठीक है, हम आपकी बात चलो बिल्कुल फॉर आर्ग्यूमेंट से तस्लीम कर भी रहे हैं। ये बता दो जो रसूल की चहेती बेटी है जिसके घर के सामने रसूलुल्लाह खड़े होते थे, जो सुन्नत होनी चाहिए मुसलमानों के लिए कि जब रसूल नमाज पढ़ के निकले दरवाजे पर खड़े हुए अस्सलाम वालेकुम या आले बैतुल नबुव्वा सब सलाम करें इस दरवाजे पे आके। मस्जिद में और बच्चे नहीं आते थे, मस्जिद में मदीने में और बच्चे थे ही नहीं हसन हुसैन के अलावा, और बच्चे भी मस्जिद में आते होंगे किसी बच्चे के लिए देखा कि रसूल अल्लाह मिंबर छोड़ के नीचे उतरे हों, गले से लगाया हो, प्यार किया हो और फिर ऐलान किया हो कि मेरा हुसैन है, हुसैन मिन्नी वला मिनल हुसैन। इसी तरह सवाल निशान कल ईजाद हो सकता था कि नहीं करबला की जंग करबला में खत्म हो गई, ये जो तोहमत लगाते मलून यजीद पे कि शाम का कोई ताल्लुक नहीं था इसका, ये लोग करबला में खत्म हो गए इनको वापस भेज दिया, सकीना ना होती उनके कब शाम में ना होती ना ये बात रह जाती तारीख में, एक बेटी से कुछ वादा की इस तरह से करबला को बचाया इस एक मासूमा सलामुल्लाह अलैहा चार साल का सन गुर्बत बर्दाश्त कर ली, फक्र बर्दाश्त कर लिया, भूख बर्दाश्त कर ली, बाबा से दूरी बर्दाश्त कर ली सिर्फ इसलिए कि करबला जिंदा रह जाए। शाम में जाए तो ये पूछें कि ये जो कब्र है छोटी सी, ये जो जिंदान में कब्र मौजूद है जिसमें हजार जहर है, ये किसकी कब्र है, ये कौन बीबी है, इस भी क्यों लोग रोते हैं आके। फिर बताए तारीख लोगों को जब सब बच्चे अपनी माओं के साथ सोते थे, ये हुसैन के सीने पे सोने वाले थे, जिंदान में खाक पे सो रही है ये हुसैन के सीने पे सोने वाली है। जब तमाम हुसैन विदा करके खेमे से निकले हैं तो घोड़ों के जुमों से लिपटने वाली ये बच्ची है। मैदानी जंग है, शिद्दत है, हार है, नाल है, आतिश है, लेकिन एक दफा सैयद शुहदा घोड़े से उतरते हैं, जना से उतरते हैं, बच्ची को गले से लगाते हैं, ना जाने बच्ची से क्या कहती है, एक दफा बच्ची कहती है जाओ बाबा जाओ, बाबा मैं नहीं रोकती अब। अजब नहीं वही बात की हो जो रसूल अल्लाह ने बीबी बीबी फातिमा से कहा था, याद है रसूल अल्लाह ने क्या कहा था बीबी जहरा से, कहा था बीबी बेटी मेरी परेशान नहीं होना, मेरे पास सबसे पहले मेरे पास आने वाली मेरे पास सबसे पहले मेरे पास आने वाली तुम होगी। अजब नहीं यही जुमला तो कि बेटी परेशान नहीं होना, मेरे पास सबसे पहले तुम आओगी। ये वादा याद रहा, बच्ची खामोश हो गई। इमाम बाकिर की रिवायत मिलती है, इमाम सज्जाद से पूछते हैं कि आप बताएंगे कि जो बैठे हैं कि शाम में हमारे साथ क्या हुआ, किस तरह हम लेके गए गए जाए गए, तो बताया गया किस तरह से लेके गए, सबसे पहले सर अक़दस इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का नोके नेज़ा पे, फिर मेरे चचाओं का सर था, फिर मेरे भाइयों का सर था, फिर अहले हरम थे। कुल्लमा नबकी जितना भी जब भी हम रोते थे हमारी आंखों से आंसू बहने लगते थे, सरों पे नेज़ा मार मार के सरों पे नेज़ा मार मार के हमें खामोश कराया जाता था। उस वक्त में ये बच्ची खामोश रही जब दरबार में यजीद में खड़े होके मलून ने यजीद से मुतालबा किया, मुझे ये कनीजी में चाहिए
तब भी कच्ची खामोश रही। जानते हो बच्ची कब बोली? जब रात में जिंदान में ख्वाब देखा और कहा बाबा को ख्वाब में देखा है। अब उनकी गिरिया करती है, कहती है बाबा बाबा। एक दफा यजीद मलून के दरबार में शोर मचता है, कहा ये गिरिया कैसा है, जिंदान में कौन रो रहा है? कह रहे वो हुसैन की बेटी है, बाबा को याद करके रो रही है। कहा जाए कि जाओ उसके बाबा का सर। कहीं तारीख में सुना है कि 4 साल की बच्ची रो रही हो, बाबा को याद कर रही हो, उसके दिल को बहलाने के लिए बाप का सकटा सर लाके कौन दे दिया जाए। एक दफा जिंदान में एक दस्ती आती है, उसके चादर डरी हुई है, जो बड़े हैं और समझ जाते हैं। छोटी बच्ची आती है और सवाल होता है, जब चादर को हटाया जाता है वो देखती है कि तस्मे बाबा का सर है। उसको आज तक जिसको अपनी गोदी में आपने हुसैन की गोदी में सकीना का सर देखा, आज आके जिंदा निशान में देखिए सकीना की गोदी में बाबा का सर। 4 साल की बच्ची बाबा का सर पोछती और बाबा को बताती, बाबा तुम्हारे जाने के बाद इन्होंने खेल में चलाई, बाबा तुम्हारे जाने के बाद मेरे पोछवाड़े छीन, बाबा तुम्हारे जाने के बाद सभी के नाम दबाने के बाद, बाबा तुम्हारे जाने के बाद मेरा कुर्ता छलना, बाबा जब भी मैं रोती थी मेरे भाई को तातिया ने मार दिया। रोते रोते देखने वाले ने देखा अब जिंदान में खामोशी है, समझने वाले समझ नहीं पा रहे को क्या है, क्या देखते हैं। कहा आप एक जरा आगे देखो, खामोशी है। अपने जो मैं बताऊं तारीख ने लिखा, एक दफा आबिद मीमार उस तरह से खड़े हुए होंगे कि जिस तरह कब्र असगर से इमाम हुसैन खड़े हुए थे। और ये कह के बता रहा हूं कि जो हुसैन की सबसे छोटी अजादा है, इन्ना लिल्लाह वा इन्ना इलैहि राजिऊन। Ya Hussein